Hi students, today we will start a new chapter, that is chapter number 5. The name of the chapter is The Happy Prince. Then we will write summary question answer from this chapter. So copy in your book with good handwriting. There was once a prince who had everything he wanted, so he was never sad. एक बार एक प्रिंस था जिसके पास सब कुछ था जो चाहता था, इसलिए वो कभी दुखी नहीं होता था. His people called him the happy prince. जो उसके people थे उसको happy prince कहते थे इस वजह से. When the happy prince died, his people had a statue made of him. जब happy prince died हो गए, मर गए, तो उनके people ने उनका एक पुतला बनाया. The statue was made of lead covered in gold. जो पुतला था वो कवर्ड था गोल्ड से, जो उसका लीड था, सीसा जो उसका मेटल था, वो गोल्ड कवर से कवर था. The eyes were made of blue gems and in his sword was a big red gem. जो उनकी आईज थी उसमें ब्लू जेम्स लगे हुए थे. ब्लू जेम्स मीन्स कीमती पत्थर. ब्लू कीमती पत्थर उसके उनकी आंखों में लगे हुए थे, और जो उनकी तलवार थी वो बहुत बड़ी थी और उसमें भी रेड कलर का एक कीमती पत्थर लगा हुआ था. द स्टैचू वॉज पुट अप ऑन टॉप ऑफ टॉल पिलर इन द मिडल ऑफ द टाउन. जो स्टैचू था वो टाउन में बीच में लगाया था एक बहुत बड़े पिलर के ऊपर. इन दैट कंट्री द विंटर्स वर वेरी कोल्ड. वहाँ उस कंट्री में जो विंटर्स थी वहाँ बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती थी विंटर्स में वहाँ पे. सो एवरी ऑटम द स्वेलो फ्लू अवे टू अ वार्मर प्लेस. तो जहाँ बर्ड थे वहाँ पे स्वेलो बर्ड जो वहाँ पे रहते थे वो वहाँ से उड़ के दूसरी जगह पे जहाँ वार्म प्लेस था वहाँ पे चले जाते थे विंटर में. दैट ईयर वन लिटिल स्वेलो वॉज लेट. उस साल एक छोटा स्वेलो जो बर्ड है वो लेट हो गया दूसरी जगह जाने में. द नाइट he came to town, he landed on top of the tall pillar right between the feet of the happy prince. जब रात हुई तो वो जो टॉल पिलर था, बड़ा सा जो पिलर था वहाँ पे जो हैप्पी प्रिंस है उसकी मूर्ति के नीचे पैरों में जाके बैठ गया. The little swallow was just settling down to sleep when he felt a drop of water. जैसे swallow वहाँ पे बैठ के सोना चाह रहा था, जैसे सोने वाला था, उसके ऊपर एक वाटर ड्रॉप आती है. He looked up to see tears falling from the prince's eyes. जैसे ऊपर देखता है कि कहाँ से पानी मेरे पर गिरा, तो देखता है जो हैप्पी प्रिंस है उसकी आंखों में से आंसू निकल रहे हैं. Why are you crying? asked the swallow. swallow ने पूछा आप क्यों रो रहे हो? Because of all the unhappy things I can see from here, said the happy prince. हैप्पी प्रिंस ने कहा क्योंकि मैं बहुत सारी यहाँ पे अनहैप्पी चीज देख रहा हूँ जिस वजह से मैं रो रहा हूँ. What can you see? asked the swallow. तुम क्या देख सकते हो? swallow ने पूछा. Far away in a small room lives a poor woman, said the prince. बहुत दूर एक छोटे से रूम में एक पुअर वुमन रहती है. Her little boy lies ill in bed, but his mother has no money for medicine. जो उनका बेटा है, छोटा बेटा, वो बेड पे लेटा है, बीमार है, लेकिन उसकी मम्मी के पास मनी नहीं है मेडिसिन लेने के लिए. He will surely die. वो जरूर मर जाएगा इस तरह बीमार है तो, और मेडिसिन नहीं ले रहा तो वो मर जाएगा इस तरह से. तो Little swallow, will you take her to red gem from my sword? It can save her son's life. वो लिटिल स्वेलो से कहता है कि क्या तुम मेरा जो तलवार है इसमें से लाल जो कीमती पत्थर है ले जाके उसको दे सकती हो उनकी मदर को, इससे उनकी हेल्प हो जाएगी. इट कैन सेव हर सन्स लाइफ. इससे उसके बच्चे की जान बच सकती है. सो द स्वेलो पैक्ड आउट द जेम एंड फ्लू ऑफ विद इट टू दी वुमेन्स हाउस. इसके बाद जो स्वेलो है वो जैम निकाल लेता है और वुमेन के हाउस की तरफ उड़ जाता है. द बॉय वॉज टोजिंग अबाउट इन हिज बेड. जो बच्चा होता है बीमार होता है, टोजिंग अबाउट मीन्स मूविंग अराउंड रेस्टलेसली. बच्चा जो बीमार होता है बेड पे लेटा होता है और बेचैन होता है, इधर से उधर करवट ले रहा होता है. बट हिज मदर वॉज सो टायर्ड शी हैड फॉलन asleep with her head on the table. लेकिन जो उसकी मदर थी वो बहुत थक गई थी, वो टेबल पे सर रखे हुई सो गई. द swallow put the red gem beside her. swallow मदर के पास रेड जेम रखकर आ गया. Then he flew back to tell the happy prince. वो वापस उड़ के हैप्पी प्रिंस के पास आया और हैप्पी प्रिंस को बता दिया. It is funny, he said. उसने कहा ये फनी है, but I don't feel cold anymore. लेकिन मुझे अब ठंड नहीं लग रही. उसने कहा ये फनी लगेगा लेकिन अब मुझे इतनी ठंड पड़ रही है लेकिन मुझे ठंड नहीं लग रही. ये स्वेलो ने कहा हैप्पी प्रिंस से. दिस बिकॉज यू डिड अ गुड डीड,
said the prince. A good deed means a kind act. हैप्पी प्रिंस ने कहा कि तुम्हें इतनी ठंड में भी ठंड इसलिए लग रही है क्योंकि तुमने एक अच्छा दयालु काम किया है. All the same, the swallow still wanted to fly away to the warm land here where his brothers and sister had gone. इसके बाद जो swallow तो वापस जाना चाहता था जहाँ उसके ब्रदर सिस्टर चले गए वार्म प्लेस पे, वो भी वहाँ जाना चाहता था. So that night he said to the prince, goodbye, I'm off now. फिर रात में वो हैप्पी प्रिंस से swallow कहता है goodbye, अब मैं जा रहा हूँ. Little swallow replied the prince, don't go yet. जब वो बोलता है swallow कि मैं जा रहा हूँ तो हैप्पी प्रिंस रिप्लाई करता है अभी मत जाओ. Don't go yet, अभी मत जाओ. I can see a young man in a bare room where there is no fire. मैं एक यंग मैन को देख सकता हूँ, वो रूम में है और वहाँ पे कोई भी आग नहीं जल रही. He is trying to write but his hand is too cold to hold a pen. वो कुछ लिखना चाहता है लेकिन इतनी ठंड पड़ रही है कि वो पेन भी पकड़ नहीं पा रहा है. And he was nothing to eat, और उसके पास खाने के लिए भी कुछ नहीं है. Take one of my eyes, they are made of blue gems. मेरी एक आंख ले जाओ जो एक ब्लू कीमती पत्थर से बनी है. But I cannot do that, cried the swallow. swallow ने रोते हुए कहा मैं ऐसा नहीं कर सकता. Please do as I ask, begged the prince. प्रिंस ने विनती करते हुए कहा प्लीज जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो. So the swallow pecked out one of the gems from the statue's eyes and flew with it to the young man. इसके बाद जो swallow होता है उसकी आंख में से एक पत्थर ब्लू पत्थर निकाल के उड़ के यंग मैन के पास चले जाता है. He dropped the gem into a bunch of flowers on the table. वो वहाँ पे जो bunch of flowers का टेबल पे रखा होता है वहाँ पे जैम को गिरा देता है. When the young man saw it, he was so pleased that he forgot he was hungry and went on with his work. वो जो यंग मैन होता है बहुत खुश होता है जैम को देख के, इतनी कीमती पत्थर को देख के वो खुश हो जाता है और वो यही भूल जाता है कि वो भूखा था और काम कर रहा था, उसको काम पे जाना था. नाउ आई कैन पे माई रेंट एंड बाय सम फूड, ही सेड. वो पत्थर को देख के खुश होकर बोलता है कि अब मैं अपना रेंट दे सकता हूँ, जो मेरे कमरे का किराया है उसको दे सकता हूँ और मैं कुछ खाने के लिए भी खरीद सकता हूँ. Back flew the swallow to tell the prince the good news and now goodbye, he added. बैक वापिस जाता है swallow और हैप्पी प्रिंस को एक गुड न्यूज़ देता है कि मैं उसको देके आ गया हूँ जैम और अब मैं वापस जा रहा हूँ, बाय. Don't go yet, pleaded the prince. प्रिंस विनती करते हुए कहता है अभी मत जाओ. Look down there, नीचे देखो. Do you see that little girl? तुम नीचे एक छोटी लड़की को देख सकते हो. She was trying to sell matches, but her hands were so cold that she dropped them in the wet, and now they are of no use. In the wet means on the wet ground. तुम यहाँ नीचे छोटी बच्ची देख सकते हो, वो मैच बॉक्स जो बेचने की कोशिश कर रही है लेकिन इतनी ठंड है और ठंड के कारण जो है मैच बॉक्स नीचे गिर गए हैं गीली जमीन पे और अब वो किसी भी यूज़ के नहीं रहे हैं. Her father will scold her when she gets home. उसके पापा उसकी बहुत पिटाई करेंगे अगर वो घर गई बिना बेचे हुए उनको. You must pack out of jam from my other eyes and give it to her. तुम जाओ मेरी जो आँख का दूसरा पत्थर है, कीमती पत्थर है ब्लू, उसको भी निकालो, उसको गर्ल को दे आओ, छोटी बच्ची को. But if I do that, you won't be able to see at all, cried the swallow. swallow ने क्राई करते हुए बोला कि अगर मैंने तुम्हारी दूसरी आँख का पत्थर भी ले आके उसको दे दिया, you will be blind, तुम उसके बाद अंधे हो जाओगे. Please do as I say, begged the prince. प्रिंस ने विनती करते हुए कहा जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो. So the swallow took the blue gem and dropped it the little girl's hand. इसके बाद swallow उसका दूसरा आँख का पत्थर भी निकाल लेता है और जाके लिटिल गर्ल की हैंड पे रख देता है जाके. How pretty she smiled when she saw it. वो कहती है कितना प्यारा है, वो देख के उसको स्माइल करती है. And she ran off home to give it to her. वो जल्दी से भाग के जाती है अपने घर और अपने पापा को जाके वो दे देती है. Once more the swallow flew back to the prince. जब swallow उसको गर्ल को वो जैम दे के वापिस आता है उसके पास. I cannot leave you now that you are blind. अब मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जा सकता क्योंकि तुम अंधे हो गए हो. I will stay with you and you can use my eyes to you see. अब मैं तुम्हारे साथ रहूँगा और तुम मेरी आंखों को यूज़ करना देखने के लिए. The prince wanted the swallow to fly over the town and tell him what he saw. जो हैप्पी प्रिंस चाहता था कि swallow टाउन में घूम के आए पूरे में और आके उसको बताए कि उसने वहाँ पे क्या देखा. One day the swallow saw two little boys sitting under a bridge
tried to keep each other warm. एक दिन स्वैलो ने देखा कि ब्रिज के नीचे दो बच्चे हैं छोटे और वो एक दूसरे को गर्म रखने की कोशिश कर रहे हैं, हाथ में हाथ डाल के बैठे हैं. Along came a policeman and told them to go home. तभी वहाँ पे एक पुलिसमैन आता है और उनको वहाँ से जाने के लिए कहता है कि जाओ यहाँ से, अपने घर जाओ. He did not know that they had no home to go to. लेकिन पुलिसमैन ये नहीं जानता था कि उनके पास कोई भी घर नहीं है जाने के लिए. They just got up and went out hand in hand into the rain. वो दोनों बच्चे वहाँ से उठते हैं और हाथ में हाथ डाल के वहाँ से चले जाते हैं बारिश में. When he heard this, the prince was very sad. जब प्रिंस ये बात सुनता है तो प्रिंस को बहुत दुख होता है. I have no gems left, he said. वो कहता है मेरे पास अब और कोई भी कीमती पत्थर नहीं है. But my clothes are made of gold. लेकिन जो मेरे कपड़े हैं वो गोल्ड से बने हैं. You must pack off a bit and give it to those poor children. तो उनमें से मेरे कपड़े में से कुछ जो थोड़ा सा एक पीस काट लो, उसमें से फाड़ लो और जाके जो पुअर चिल्ड्रन है उन्हें दे दो. Every day the swallow saw someone who needed help, and before long all the gold on the prince had been given away. स्वैलो रोज जाता था, ऊपर देख के आता था कुछ ना कुछ और आके फिर जो नीडी पीपल थे उनकी हेल्प कर देता था. जो वो कपड़े थे उनमें से थोड़ा थोड़ा पीस ले आके फाड़ के उनको दे देता था. He stood on top of his pillar looking dull and grey. अब वो जो हैप्पी प्रिंस का जो स्टैचू था वो पिलर पर खड़ा होता. अब वो कैसा लग रहा देखने में? डल एंड ग्रे, क्योंकि जो उसका गोल्ड था सारा वो सब जा चुका था. बट द फेसेस ऑफ द पुअर चिल्ड्रन वर नो लॉन्गर वाइट. लेकिन जो वहाँ बच्चे थे अब वो उनके जो फेस थे वो वाइट नहीं थे. देयर चिक्स वर रेड एंड देयर थिन आर्म्स एंड लेग्स ग्रू नाइस एंड राउंड. जो वहाँ बच्चे थे जो चिक्स से रेड हो चुके थे, जो उनकी आर्म्स है वो पतली नहीं थी पहले तरह, अब अच्छे हो चुके थे सारे बच्चे. They no longer had to beg for bread. अब वो खाने के लिए भीख भी नहीं मांग रहे थे. Then the snow came. तभी बर्फ पड़ने लगती है. The poor little swallow got colder and colder, but he would not leave the prince. जो swallow था उसको बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने लगी थी, लेकिन तब भी उसने प्रिंस को छोड़ के नहीं गया वो. At last he knew that his end had come. His end had come means he would die. लास्ट में वो जानता था एंड में कि वो मरने वाला है. गुड बाय डियर प्रिंस, ही विस्पर्ड एज ही फेल एट द स्टैचूज फीट. उसने प्रिंस के कान में विस्पर करते हुए कहा कि गुड बाय प्रिंस, और इतना कहने के बाद वो हैप्पी प्रिंस के स्टैचू की फीट पे पैरों पे जाके गिर गया. गुड बाय रिप्लाई द प्रिंस. प्रिंस ने भी रिप्लाई कर दिया जैसे उसने गुड बाय बोला. एंड समथिंग ब्रोक इनसाइड हिम. एकदम से अंदर कुछ हैप्पी प्रिंस के टूटा. इट वॉज हिज हार्ट. वो उसका दिल था. The next day, the mayor and the town councillors passed by the pillar and looked up the statue. अगले दिन जो मेयर थे टाउन के वो वहाँ से निकल रहे थे और उनके साथ उनके काउंसलर्स भी थे. जब वो पिलर के पास से गुजरे तो उन्होंने स्टैचू को देखा. डियर मी, हाउ शैबी अवर प्रिंस लुक्स. शैबी मीन्स ओल्ड एंड डर्टी, पुराना और गंदा. कहते देखो हमारे प्रिंस के कैसे लग रहे हैं, पुराने गंदे से लग रहे हैं. ही सीम्स टू हैव लॉस्ट ऑल हिज ज्वेल्स एंड समवन हैज स्टोलन हिज गोल्ड क्लोथ्स. उन्होंने कहा कि देखो जो उनके नगीने थे, कीमती पत्थर थे, वो सारे जा चुके हैं और जो उनके कपड़े थे गोल्ड वाले वो भी सब जो है अब नहीं है. तो शायद वो उनके जो कपड़े किसने चुरा लिए हैं. एंड लुक, देयर इज अ डेड बर्ड एट हिज फीट. और देखो यहाँ पे एक मरा हुआ बर्ड भी पड़ा हुआ है उनके पैरों पे. वी कांट हैव दैट हेयर. हम उसको यहाँ पे नहीं रख सकते. इट मस्ट बी टेकन अवे एट वंस. इसे यहाँ से एकदम से हटाओ. He would better take the statue down too. और अब जो स्टैचू है उसको भी हमें उतार देना चाहिए. Said another counselor. Another counselor कहता है कि जो स्टैचू है उसको भी उतार दो क्योंकि वो पुराना हो चुका है. We will put up a better one in its place. अब हमें कोई अच्छा सा जो स्टैचू है अब इनकी जगह वो लगाना चाहिए यहाँ पर. Who shall we put this time? काउंसलर कहता है अब हमें कौन सा स्टैचू लगाना चाहिए इनको उतार के. Mine, of course, said the mayor. मेयर ने कहा अब तो मेरा स्टैचू लगना चाहिए, of course. They took down the prince statue and melted the lead to make the new one. उन्होंने जो प्रिंस का स्टैचू है उसको नीचे उतारा और जिसको मेटल से बना था उसको पिघलाना शुरू कर दिया ताकि उससे न्यू स्टैचू बन सके. But the workman found a broken heart inside that would not melt. जो वहाँ पे वर्कमैन थे, काम करने वाले आदमी, जब उसको पिघला रहे थे मेल्ट को, तो उन्होंने देखा कि सब जो उसका वो पार्ट है स्टैचू का पिघल रहा है लेकिन जो उसका हार्ट है वो नहीं पिघल रहा. So they threw it on the dust heap where the little dead
swallow was lying, तो उन्होंने जो उसका हार्ट था उसको बाहर फेंक दिया जहाँ पे पहले से जो डेड swallow पड़ा हुआ था। डस्ट हिप मीन्स वहाँ धूल भरी जगह पे जहाँ पे फेंक दिया था वहाँ पे उसको भी उनके हार्ट को फेंक दिया। That night God told his angels, bring me the two most precious things in this town. उस रात जो गॉड होते हैं, भगवान होते हैं, उन्होंने अपने एंजल से कहा कि जाओ इस टाउन में जाओ और मुझे सबसे दो कीमती चीज ला के दो उस टाउन में से। दे ब्रॉट हिम द ब्रोकन हार्ट एंड द डेड swallow। जो एंजल्स थे वो टाउन में गए और वो जो हैप्पी प्रिंस का जो ब्रोकन हार्ट था, टूटा हुआ दिल था, और जो डेड swallow थी उसको लेके आ गए। एंड गॉड सेड यू आर राइट। जब वो ऊपर लेके आए एंजल्स उनको, तो गॉड ने बोला तुम ठीक हो। दिस लिटिल बर्ड शैल ऑलवेज सिंग इन माई गार्डन ऑफ पैराडाइज। जब वो उनको ऊपर लेके आए तो गॉड ने बोला अब ये जो मेरे गार्डन पैराडाइज है, स्वर्ग का जो गार्डन है, यहाँ पे जो swallow है अब यहाँ पे हमेशा गाता रहेगा। एंड द हैप्पी प्रिंस शैल प्रेज माई नेम फॉर एवर। और जो हैप्पी प्रिंस है अब मेरे जो मेरे नाम को प्रेज करते रहेंगे, हमेशा मेरे नाम की प्रशंसा करते रहेंगे और यहाँ पे रहेगा।